क्यों आती है और कैसे जाती है हिचकी? हेलो फ्रेंड्स, आपको कभी ना कभी तो हिचकी जरूर आई होगी। ऐसा कहते हैं जब हमें कोई याद करता है तो आती है हमें हिचकी। अगर हम याद करने वाले का नाम ले लें तो ये हिचकी रुक जाती है। सुनने में क्यूट है मगर सच नहीं है। अगर ऐसा होता तो फेमस लोग सिर्फ हिचकी ही ले रहे होते। दीपिका पादुकोण हो या फिर विराट कोहली, मोदी जी हो या फिर शाहरुख खान, इन दो के हजारों चाहने वाले हर मिनट इन्हें याद करते रहते हैं, पर इन्हें हर मिनट हिचकी तो नहीं आती। तो फिर सच आखिर है क्या है ये हिचकी, और हमें ये हिचकी आखिर आती क्यों है? इसे कैसे रोका जा सकता है?